So hey everyone, आज हम बनाने वाले Independence Day Scenery Painting, so let's start यहाँ पर मैं सबसे पहले सारे colors को put कर रहा हूँ canvas के उपर सारे colors के आपको details से description में मिल जाएंगे यहाँ पर मैं flat brush का use कर रहा हूँ sky को सबसे पहले paint करने के लिए आपको यह धियान रखना है कि हमेशा आपको dark to light में जाना है यहाँ पर मैं tissue paper और white acrylics से clouds को paint कर रहा हूँ फिर उसके बाद मैंने यहाँ पर road को paint किया है जितने भी paint आपको दिख रहे हैं उसको आपको merge करना है और फैला देना है पूरे canvas में यहाँ पर मैं grass को थोड़ा से paint कर रहा हूँ colors होने जाने के बाद आपको यहाँ पर yellow color और tissue paper से थोड़ा से tap tap करना है ताकि आपका जो grass है वो paint हो वैसे ही similar वैसे हम red के उपर भी tap करेंगे तो मैं यहाँ पर similar method से tree के leaves को draw कर रहा हूँ और highlight देने के लिए same method का यूज करूँगा याने की tissue paper और yellow color last में यहाँ पर थोड़ा से shadow part दिखाने के लिए मैंने यहाँ पर यूज किया है black color और tree के branches भी दिखाने के लिए मैंने यहाँ यूज किया है black color तो हमारा independence day scenery complete है do subscribe for more this type of videos